बड़ी बड़ी मतलब कुछ पिक्चर में दिखा था, वो पिक्चर अगर देखी हो बागवान पिक्चर में, उसमें वो लिखता रहता है टाइपराइटर से और उसमें टाइप होता रहता है। वो कीबोर्ड मत समझना, टाइपराइटर एक और आता है, ठीक है। तो उससे सारी चीजें टाइप होती है, अभी भी चलता है वो। ये जब ये यहाँ पे चलिए कोर्ट वगैरह में जाओगे, वो वकील वगैरह बगल में बैठे रहते स्टाम्प बनवाने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। टाइपराइटर किसने बनाया, किसने वो की है, उसकी रिजर्व मतलब आविष्कार किसने किया है? पेले ग्रीन टेरी किसने? पेले ग्रीन टेरी, ठीक है। थर्मामीटर, थर्मामीटर किसने करवा वो किया है? डैनियल डैनियल ग्लेनियल, डैनियल ने किया है।